السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. معزز ناظرين، آج ہفتے کا دن ہے اور ہفتے کو وصول ایمان کی شرح آپ لوگوں کے سامنے کی جاتی ہے. اس سے پہلے ایک باب میں نے شروع کیا تھا اور وہ باب تھا کہ قرآن کے اندر جو متشابہ آیات ہیں ان کے اتباع کی خطرناکی، یعنی متشابہ آیات کی جو اتباع اور پیروی کرے گا وہ گمراہ ہو جائے گا، اور جو اہل زیغ و زلال ہیں، جو سلف صالحین کے عقیدے اور منہج پر نہیں ہیں، وہ مشابہ آیات کی اتباع کرتے ہیں، اور جو محکم آیات ہیں، واضح اور مفسر اور واضح آیات ہیں، ان کو چھوڑ کر کے جو مشابہ آیات اور احکام ہیں یا آیات ہیں ان کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. اور یہ ان لوگوں کی پہچان ہے جن کے دلوں کے اندر زیغ ہوتا ہے، کجی ہوتی ہے، وہ ایسا کرتے ہیں. اسی کے متعلق ایک حدیث مصنف نے اور پیش کی ہے جو اس سے پہلے کے درس میں پیش کی نہیں جا سکی تھی، اور وہ حدیث عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. آئیے پہلے حدیث پڑھتے ہیں. بڑی مشہور روایت ہے، مسند احمد کی، دارمی کی، نسائی کی اور دیگر حدیث کتابوں کے اندر یہ حدیث موجود ہے. عن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال خط لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطا بیدہ ثم قال ھذا سبیل اللہ ثم خط خطوطا عن یمینہ وعن شمالہ وقال ھذہ سبل علی کل سبیل منہا شیطان یدعو الیہ وقرأ وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کے لیے اپنے ہاتھ سے ایک لکیر کھینچی، پھر کیا فرمایا، یہ اللہ تعالیٰ کی راہ ہے. پھر آپ نے دائیں طرف اور بائیں طرف بھی چند خطوط اور لکیریں کھینچی، اور یہ کہا کہ یہ وہ راستے ہیں کہ ان میں سے ہر راستے پر ایک شیطان ہے جو اپنی طرف لوگوں کو بلاتا ہے. پھر آپ نے آیت کریمہ کی تلاوت کی کہ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، کہ یہ میری سیدھی راہ ہے، فَاتَّبِعُوهُ، اسی کا اتباع کرو، اسی کی پیروی کرو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، اور دیگر راہوں کا اتباع اور پیروی نہ کرو، فتفرق بكم عن سبيله، کیونکہ یہ دیگر جو راستے ہیں یہ تمہیں اللہ کی راہ سے دور کر دیں گے، بھٹکا دیں گے. ذلكم وصاكم به، اللہ رب العالمین نے تم کو اسی بات کی وصیت کی ہے، لعلكم تتقون، تاکہ تم تقوی اختیار کرو یا متقی بن جاؤ. یہ حدیث بھی سابق جو حدیث گزری ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی، اسی سے ملتی جلتی حدیث ہے یہ. اس میں بھی ہمیں ایک راستے کو اپنانے کا حکم دیا گیا ہے، یہ اللہ رب العالمین کی وصیت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خط اور لکیر کھینچ کر کے مسئلے کی وضاحت فرمائی، یعنی آپ نے حق کو امت کے سامنے کس طریقے سے واضح طور پر بیان کر دیا، اور یہ ایک وسیلہ ہے جس کے ذریعے سے بات انسان کو سمجھ میں آتی ہے. اور یہ جو یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا ایک انداز تھا کہ آپ نے لکیر کھینچ کر کے لوگوں کو بات سمجھائی، اور تاکہ یہ بات لوگوں کو زیادہ سمجھ میں آ جائے، اس لیے آپ نے اس لکیر کا سہارا لیا، اور لکیر کے ذریعے سے لکیریں کھینچ کر کے آپ نے لوگوں کو بات بتائی. اور آپ نے کیا فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی راہ ہے، اللہ کی راہ ایک ہے، اللہ کا دین ایک ہے، اور وہ دین اسلام، دین توحید، اللہ کا ایک ہی راستہ ہے، صراط مستقیم ایک ہی ہے. البتہ جو گمراہیاں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں،
हक एक ही होता है, लेकिन जो गुमराहियाँ होती बहुत ज़्यादा होती, इसीलिए सिरात मुस्तकीम एक ही मुफरत इस्तेमाल किया गया, हाजा सबीलुल्लाह, ये अल्लाह ताला की राह है, अल्लाह ताला का दीन। उस राह पर चल कर के इंसान अपने आप को अल्लाह की रजामंदी का मुस्तहिक बना सकता है, जन्नत का हकदार बना सकता है। और दाएँ और बाएँ बहुत सारे रास्ते हैं, बहुत सारे लकीरें हमारे नबी ने खींची और कहा कि ये शैतान की राह है और शैतान इसकी तरफ बुलाता है। लिहाजा अगर जन्नत चाहिए तो एक रास्ते को अपनाना है, हक की राह को, सिरात मुस्तकीम को, जिसकी दुआ हर मुसलमान हर नमाज की हर रकात के अंदर करता है, इहदिन सिरात मुस्तकीम, अल्लाह ताला तो हमको सिरात मुस्तकीम की तरफ हिदायत दे दे। वो सिरात मुस्तकीम अल्लाह ताला का भेजा हुआ दीन है, जिसे अल्लाह ने कामिल कर दिया, जिसमें न कमी की गुंजाइश है न इजाफे की गुंजाइश है, जो किताब व सुन्नत के अंदर महफूज है, कुरान को अल्लाह ने महफूज कर दिया, हदीसों को महफूज कर दिया, और उसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दीन को महफूज कर दिया। ये जिक्र है अल्लाह रब्बुल आलमीन का पूरा दीन। तो हमारे नबी ने फरमाया कि हर रास्ते पर शैतान लगा हुआ है, और वो शैतान क्या है, अपने रास्ते की तरफ बुलाता है, शहवात के ज़रिए से, शुबहात के ज़रिए से, और इस तरीके से और हथकंडे अपना करके उसकी तरफ बुलाता, अपने रास्ते की तरफ बुलाता है, क्योंकि वो खुद गुमराह है, जन्नत से उसे निकाल दिया गया, जहन्नम का दायमी मुस्तहिक है, तो चाहता है कि अपने साथ हम इनको भी लेकर के जाएं, इसलिए अपने दीन की तरफ या अपने रास्ते की तरफ लोगों को बुलाता है। लिहाजा अगर जन्नत चाहिए और हकीकी कामयाबी और सआदत चाहिए, फौज़ो फलाह चाहिए, तो अल्लाह के एक दीन को अपनाना है, सिरात मुस्तकीम को, बाकी जो दीगर रास्ते हैं उन रास्तों को छोड़ना, एक ही रास्ता है जो जन्नत तक पहुँचाता है, और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का दीन, सिरात मुस्तकीम, किताब व सुन्नत की राय, जिसे इंसान को सलफ सालहीन के मनहज और अकीदे पर समझना है। ये जो आयत करीमा है, ये आयत करीमा क्या है, ये सूरह अनाम की आयत नंबर 153 है। इससे पहले की दो आयतों में 151 से लेकर के 153 तक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुछ वसीयतें बयान फरमाई हैं, और वो 9 या 10 वसीयतें हैं। इस वसीयत को लेकर के जो बड़ी अहम वसीयत हमारे अल्लाह रब्बुल आलमीन की है, सिरात मुस्तकीम पर जमने की और उसकी इत्तबा करने की। दीन दीन इत्तबा है, ये जो दीन है इसमें इत्तबा का नाम है, इब्तिदा का नाम नहीं है, कि इंसान इत्तबा करे। इत्तबिउ मा उन्ज़िला अलैकुम मिन रब्बिकुम वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया, जो तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया है अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से, उसका इत्तबा करो, उसकी पैरवी करो। तो ये दीन दीन इत्तबा है, इसमें बिदआत की, शिर्क की, खुराफात की, रस्म व रिवाज की कोई गुंजाइश नहीं, ये दीन इत्तबा है, पैरी भी अला दीन। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा लोगों को इसी बात की तालीम और तलकीन दिया किया करते थे, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जा बजा फरमाया। तो इस तरीके से दीन इत्तबा है, फत्तबिउह, उसी की पैरवी करना है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 10 वसीयतें फरमाई, इसके ताल्लुक से अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जो शख्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत को सर ब मुहर, यानी वो वसीयत जिस पर मुहर लगी हुई है, उसका मुलाहजा करना चाहता है, उसे देखना और पढ़ना चाहता है, तो अल्लाह ताला के फरमान पढ़ ले। बड़ी बहुत ही बड़ी बात कही अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, हालाँकि अल्लाह रब्बुल आलमीन की वसीयत, अल्लाह ने वसीयतें फरमाई, लेकिन अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की फकाहत, उनकी समझ, और उस तरीके से उन्होंने क्या फरमाया कि जो शख्स अल्लाह के रसूल की वसीयत का मुलाहजा करना चाहे, वो इन आयात को पढ़ ले, अल्लाह ताला के इस फरमान को पढ़े, क्योंकि जाहिर है अल्लाह ताला की जो वसीयत है वो नबी की भी वसीयत होती है, और जो नबी की वसीयत होती है, तालीम होती है, अल्लाह ताला के भी वसीयत और तालीम होती है, क्योंकि नबी अल्लाह की तरफ से आता है, नबी अल्लाह का रसूल और पैगम्बर होता है, अल्लाह के पैगाम को लोगों तक पहुँचाने वाला होता है, वो अपनी तरफ से कुछ नहीं कहता, वही कहता जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से वही आती है। लिहाजा जब अल्लाह की वसीयत है तो गोया कि नबी की भी वसीयत है, और जब नबी ने कोई वसीयत फरमाई तो गोया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भी उस चीज़ की वसीयत फरमाई। जी, तो अल्लाह ने 10 चीज़ों की वसीयत फरमाई। सबसे पहले अल्लाह ने क्या फरमाया कि अल्लाह ताला के साथ शिर्क कुछ भी ना करो, ये पहली वसीयत जो सबसे अहम तरीन वसीयत। नंबर 2, वालदेन के साथ हुसन सलूक से पेश आओ, बिल वालदेन एहसाना। नंबर 3, वला तख्तुलु औलादकुम मिन इमलाक, मुफलिसी और फ़क्र फाका के खौफ से अपने बच्चों को कत्ल ना करो।
चौथी वसीयत क्या थी, वला तकरबुल फवाहिश मा ज़हर मिनहा वमा बतन, फवाहिश के करीब भी न फटको, न जाओ उसके करीब। फवाहिश यानी हर वो गुनाह, हर वो नाफरमानी जो बहुत ज़्यादा कबीह हो, बहुत ज़्यादा यानी संगीन हो, ख़तरनाक हो, उसे फवाहिश कहा जाता है। तो ना ऐलानिया तौर पर और ना ही खलवत और तनहाई में फवाहिश के करीब ना जाओ, गुनाहों के, बुराइयों के, नाफरमानियों के करीब भी ना जाओ। पांचवी वसीयत क्या फरमाई, वला तक्तुल नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाह इल्ला बिलहक, और ना हक किसी को कत्ल ना करो, कत्ल करने से मना किया गया। नंबर पाँच छः, वला तक़रबू माल यतीम, यतीम के माल के करीब भी ना जाओ। हाँ, आसान तरीके से कि जो तुम मेहनत करते हो, अगर तुम्हारे पास माल नहीं है तो तुम उतनी मेहनत के मुताबिक उनसे ले सकते हो। तो ये पाँच छठी वसीयत अल्लाह ने फरमाई। और सातवीं वसीयत, वाउफुल कैल वल मीज़ान बिल क़िस्त, और इंसाफ के साथ, अदल के साथ क्या करो, इन पूरा करो, यानी नाप तौल पूरा पूरा करो, नाप तौल में कमी बेशी ना करो, ना लेने में ना जो है, अगर देने में ज़्यादा दे दो तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है, ऐसा नहीं है, लेकिन ऐसा ना हो कि लो ज़्यादा उनको कम दो, तो नाप तौल में कमी ना करो बल्कि पूरा पूरा करो। और आठवीं वसीयत अल्लाह ने फरमाई, वो इज़ा क़ुल्तुम फ़अदिलू, और जब तुम कहो तो अदल के साथ कहो, अदल के साथ कहो, चाहे तुम्हारे रिश्तेदारों के ही मुतालिक बात क्यों ना, सब के साथ हमें, अपनों के साथ भी, दुश्मनों के साथ, गैरों के साथ, सब के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें अदल के साथ बात कहने का हुक्म दिया है। नौवीं वसीयत अल्लाह ने फरमाई कि वो बेअहदिल्लाह औफू, अल्लाह के अहद को पूरा करो। हम सब ने अहद किया अल्लाह ताला से कि अल्लाह तो ये हमारा रब है, लिहाजा अल्लाह के अहद को पूरा करो, और जो दीन अल्लाह ने भेजा उसके ऊपर अमल करो। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहा है कि अल्लाह के वादे अहद को पूरा करो, तुमने अहद किया है लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहद को पूरा करो, उसके दीन पर अमल करो, जो दीन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी को देकर के दुनिया के अंदर भेजा, ये अल्लाह ताला की वसीयतें हैं, अल्लाह का दीन है, अल्लाह ताला का अहद है, अल्लाह ये सिरात मुस्तकीम है, उसको पूरा करो, उसमें कोई कमी और ज्यादती ना करो। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नौवीं वसीयत फरमाई। और दसवीं वसीयत क्या थी कि वह अन हाज़ा सिराती मुस्तकीम, कि ये मेरी सीधी राह है, फ़त्तबिऊ, उसकी इत्तबा और पैरवी करो। अल्लाह ने एक ही दीन दुनिया के अंदर भेजा हज़रत आदम से लेकर के हमारे नबी तक, एक ही दीन, और वो दीन इस्लाम तौहीद का दीन है वो, लिहाजा उसके अलावा कोई दीन अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल नहीं करेगा। तमाम नबियों का दीन एक ही था, दीन तौहीद। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो सिरात मुस्तकीम भेजा है उस पर चलिए, उस रास्ते पर चलिए, उसकी तबाह कीजिए और दीगर रास्तों को छोड़ दीजिए, क्योंकि दीगर रास्ते इंसान को जहन्नम तक जो है ले जाने वाले हैं। जो अल्लाह के रास्ते पर अमल करेगा, चलेगा, वही हिदायत याफ्ता है, और जो दीगर रास्तों को छोड़ पर अमल करेगा, सही रास्ते से भटक जाएगा, और इस तरीके से वो फिर अपनी जो मंजिल है जन्नत, उस मंजिल तक कोई इंसान नहीं पहुँच सकता। अल्लाह का दीन एक ही है, सिरात एक ही है, अलबत्ता लोगों की ख्वाहिशात, लोगों के अकवाल, इस तरीके से लोगों के बनाए हुए मजाहिब और उनके बनाए हुए तरीक़े बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए एक रास्ते की पैरवी करना है और इस तरीके से एक ही रास्ते पर चलना। और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का फ़ज़ल है कि उसने एक रास्ता बनाया जिस पर इंसान चल करके अपने आप को जन्नत का हकदार बना सकता है। तो जो सिरात मुस्तकीम से भटक गया, मुनहरिफ हो गया, वह हलाक व बर्बाद हो गया, और जो किताब व सुन्नत पर चला, सिरात मुस्तकीम पर चला, वो कामयाब हो गया, और इस तरीके से वो अपने आप को अल्लाह की रजामंदी का हकदार बना लिया। तो इस हदीस के अंदर भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी बात का हुक्म दिया है कि हम एक रास्ते की पैरवी करें, अल्लाह के दीन पर अमल पैरा हों, और इस तरीके से बाकी और जो रास्ते हैं उन पर डंडियों को, उन गलत रास्तों को छोड़ें, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के एक रास्ते पर मजबूती से अमल पैरा हों। अल्लाह ताला से दुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें उस पर अमल करने की तौफीक दे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को बिदात खुराफात से, नाफरमानी से, गुनाहों से, शिर्क से, तमाम चीज़ों से अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को हमेशा महफूज रखे। आमीन। वसल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। व जज़ाकुमुल्लाह खैर। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।